Technical with Sunil support my channel. हेलो नमस्कार मेरे दोस्तों, मैं सुनील आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल विद सुनील में। तो आज आपको मैं बताने वाला हूं अपने नाम से कैसे रिंगटोन बनाती है। जैसे आप बनाना चाहते हैं अपने नाम की रिंगटोन आपके फ़ोन में लगे, तो मैं उसी को बताने वाला हूं। तो उससे पहले आगे बढ़ें, आपने मेरे को चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो रेड कलर का बटन आ रहा है उसको दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके बराबर में जो आ रहा है बेल आइकन उसको दबाएं, ताकि जो भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास में जाए। तो चलो मैं आपका बताने वाला हूं अपने नाम से रिंगटोन कैसे बनाएं। तो आपको अपने मोबाइल में कोई से भी ब्राउज़र में सर्च करना है। जैसे मैं अपने बता रहा हूँ, गूगल में आपको सर्च करना है, मेरा नाम है सुनील शर्मा, पिकअप द फोन, रिंगटोन। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। देखिए आपको आ रहा है ऊपर वाला डाउनलोड वाला, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। ये देख लीजिए, ये देखो, यहाँ से आपको यहाँ पर अपना नाम सर्च करना है। हिंदी कॉलर ट्यून। तो आप देख सकते हो ऐसा कुछ इंटरफेस दिखाई देगा जी। आ रहा है देखो आपका नाम से बना हुआ। क्लिक ऑन डाउनलोड बटन ऑफ विजिट डाउनलोड पेज। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं देखो आपको मैं सुना दे रहा हूँ ये गाना। ये रिंगटोन तो मैंने डाउनलोड की है। सुनील शर्मा प्लीज पिक अप द फोन। सुनील शर्मा प्लीज पिक अप द फोन। सुनील शर्मा प्लीज पिक अप द फोन। तो मैंने ये वीडियो आपको बता दी। देखो यहाँ से इसी तरीके का रिंगटोन आप कोई भी नाम हो जैसे बना सकते हो। जैसे आपको बनाना है अलग से, आपका कुछ भी नाम है उसके आगे लगाना है कि आपके पापा का फ़ोन आया है या आपकी मम्मी का फ़ोन आया, ऐसे भी बना सकते हो और यहीं से डाउनलोड कर सकते हो। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर देना इसको। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।